जूसी एंड चीज़ी और मज़ेदार चटपटा चिकन फ्राई, अंदर तक मसाला रचा बसा हुआ और बहुत ही डिलीशियस। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी अमान में रखे और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। वेलकम बैक टू माई चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही डिलीशियस चटपटा और ज़बरदस्त किस्म का चिकन फ्राई। मेरे पास तकरीबन 750 ग्राम बोनलेस चिकन है। अच्छी तरह धो के पानी खुश्क कर लिया। एक बड़ा टेबलस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया मैंने इसमें। बाकी के मसाले क्या हैं? 1 टेबलस्पून नमक, 1 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून कुटा हुआ खुश्क धनिया, मोटा मोटा कुटा हुआ दरदरा जिसको बोलते हैं, बारीक नहीं, 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून फिश मसाला। फिश मसाला ऑप्शनल है लेकिन डालें तो ज़्यादा ज़रूरी है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही शानदार आता है। मार्केट से कोई सा भी फिश मसाला आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून टाटरी है खटाई के लिए, चटपटा बनाने के लिए। इसमें आप लीमू भी यूज़ कर सकते हैं, सिरका भी, टाटरी भी। मैं टाटरी यूज़ कर रही हूँ। 1/2 टीस्पून से भी थोड़ा कम, 1/4 टीस्पून जर्दा कलर, फ्राई चिकन को खूबसूरत कलर देने के लिए। और 1 टीस्पून अजवाइन जो कि खाने को ज़ुद हज़म भी बनाती है और फ्राई चीज़ों में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी बहुत मेहरबानी होगी और मुझे बहुत ही खुशी होगी। और मज़ीद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/2 कप कॉर्नफ्लोर, चिकन को बहुत ही क्रिस्पी बनाएगा। 1/2 कप बेसन और कॉर्नफ्लोर दोनों मिलके हमारे चिकन को बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बनाएंगे। और तकरीबन 2 टेबलस्पून भर के मैं इसमें डाल रही हूँ सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल से भी एक तो जायका बहुत अच्छा आएगा और लुक चिकन की बहुत ही शानदार होगी। 1/2 कटोरी तकरीबन है मेरे पास पानी। हाथों को अच्छी तरह धो के चिकन को और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। और इस स्टेज पे अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो काइंडली इसको लाइक कीजिएगा, लाजमी ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक में खूबसूरत सा कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। इस चिकन को हम कम से कम 3 घंटे के लिए मैरिनेट करके रखेंगे। आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। बच्चों के लंच बॉक्स के लिए और टी टाइम स्नैक्स के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। चिकन अगर मैरिनेट पड़ा हो और अचानक आपके घर में मेहमान आ जाएं तो 10 मिनट में ये रेसिपी तैयार हो जाएगी। मेरे बच्चों की तो फेवरेट है और अमूमन मैं उनको लंच में देती हूँ। 3 घंटे के लिए हमने छोड़ दिया मैरिनेट करके चिकन को। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। ऑयल जब बहुत अच्छे से गर्म हो जाए तो लो से मीडियम फ्लेम पे हम अपने चिकन को फ्राई करेंगे ताकि चिकन हमारा अंदर से भी अच्छी तरह पक जाए, कच्चा ना रहे। यही वजह है कि मैंने चिकन की जो बोटियां हैं वो बहुत छोटे साइज में रखी हैं ताकि वो अंदर से कच्ची ना रहे। लेकिन अगर आप बड़े साइज की बोटी को इस तरह से मसाला लगा के मैरिनेट करके फ्राई करना चाहते हो तो आप चिकन को मैरिनेट करने से पहले 5 मिनट के लिए बॉयल कर लें। आप हड्डी वाला चिकन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर में जब चिकन खाने सालन के लिए या पुलाव के लिए आता है तो उसमें से मैं बोनलेस चिकन सेपरेट करके इस तरह रख लेती हूँ और उसकी छोटी छोटी बोटियां बना के इस तरह मसाला लगा के अपने बच्चों को फ्राई करके देती हूँ तो उनको बहुत ही मज़ा आता है। इस तरह एक तीर से 2 शिकार होते हैं कि जब भी घर में चिकन आता है तो मैं इस तरह से करके उसमें से सेपरेट कर लेती हूँ बोनलेस चिकन। खूबसूरत गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमने फ्राई किया और अपने खूबसूरत चटपटे डिलीशियस चिकन को निकाल लेते हैं। और जिस तरह की मैंने आपको टेक्निक बताई कि ये चिकन आपकी जेब पे भी भारी नहीं पड़ता। जब भी आपके घर में चिकन आए तो उसमें से इस तरह बोनलेस चिकन अलग कर लिया करें, लेकिन इस तरह फ्राई करने से बहुत ही शानदार चिकन बनता है। और अब इसके ऊपर मज़ीद मैं डाल रही हूँ चीज़। बच्चों को भी बहुत पसंद है, मेहमानों के लिए भी आप ऐसे ही बना सकते हैं। इस तरह करके कद्दूकश करके चीज़ डालें और इसको ओवन में रख के 3 मिनट के लिए हीट दें और ये चीज़ हमारी मेल्ट हो जाएगी। ऊपर से फिर केचप भी आप डाल सकते हैं। चीज़ी चटपटा मज़ेदार सॉफ्ट और जूसी चिकन तैयार है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।